You are watching Gatecrackers. For more videos and latest updates, please subscribe our channel. नमस्कार दोस्तों, मैं साहब सिंह यादव स्वागत करता हूं आप लोगों का। दोस्तों हम लोग एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में ओपैम्प पढ़ रहे थे, ऑपरेशनल एम्पलीफायर, और उसमें भी हम देख रहे थे आइडियल ऑपरेशनल एम्पलीफायर से रिलेटेड क्वेश्चंस। आइडियल ओपैम्प के जो हम क्वेश्चन देख रहे थे प्रीवियस 2 वीडियो में, हमने बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन कराए हैं। अब हम उसी में आगे बढ़ते हैं आइडियल ही ओपैम्प में। अभी आइडियल ही चल रहा है, प्रैक्टिकल ओपैम्प नहीं है। और इसमें अब हम देखेंगे कि इसका आउटपुट वोल्टेज तो निकालना ही है, साथ ही साथ हमें इनपुट और आउटपुट वोल्टेज में एक रिलेशन निकालना है, कैरेक्टरिस्टिक निकालना है, जिसे बोलते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। आउटपुट वोल्टेज और इनपुट वोल्टेज के बीच में जो एक कैरेक्टरिस्टिक बनाई जाएगी वही कहलाएगी ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। चूंकि यहाँ पे इनपुट वोल्टेज VI लिखा है, मतलब इट इज वेरिएबल, ये वेरिएबल है, और आउटपुट वोल्टेज V0 है, मतलब V0 जो है वो VI के फॉर्म में निकलेगा और उसकी एक इक्वेशन निकलेगी, उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक बनेगी, उसे हम बोलेंगे ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। तो कैसे बनाते हैं? कुछ भी करके हमें V0 और VI में रिलेशन निकालना होता है। यहां देखिए, जो डायोड है वो आइडियल है। ध्यान रखना, यहाँ पे ओपैम्प भी आइडियल है, डायोड भी आइडियल है। ये चीज क्वेश्चन में गिवन रहेगी कि डायोड इज आइडियल, मींस फॉरवर्ड बायस में ये शॉर्ट सर्किट होगा और रिवर्स बायस में ये ओपन सर्किट होगा। देखिए, जब हमने एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स स्टार्ट किया था, वहां पे हमने बताया था कि आइडियल डायोड के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना होता है। 2 मेथड हमने बताई थी, एक ओपन सर्किट मेथड, एक शॉर्ट सर्किट मेथड। हमने बताया था कि अगर कहीं पे करंट से रिलेटेड क्वेश्चन करना है हमें, तो हम अज्यूम करते हैं कि डायोड फॉरवर्ड बायस में है और उसकी करंट निकालते हैं। अगर वो करंट हमारी P to N निकलती है तो हम समझते हैं कि हमारा अजम्पशन सही है, और अगर N to P निकल आती है तो हम बोलते हैं हमारा अजम्पशन गलत है, डायोड एक्चुअली रिवर्स बायस में है। वही लॉजिक यहाँ पे लगाना है। ओपन सर्किट वाला मेथड यहाँ पे नहीं अप्लाई करना है। क्या होती है ओपन सर्किट, वो वाले वीडियोस में देख लीजिएगा जहां पे डायोड बताए थे। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे हमें क्या दिखाई दे रहा है। एक चीज और ध्यान रखना, कभी भी 2 ब्रांच अगर पैरेलल में हो और उन दोनों ही ब्रांच में कोई भी सोर्स एलिमेंट नहीं लगा है, मतलब ना ही वोल्टेज सोर्स ना ही करंट सोर्स, तो कभी भी करंट उसमें सर्कुलेट नहीं कर सकती। या तो दोनों की करंट आउटवर्ड होगी, मतलब राइटवर्ड होगी, या फिर दोनों की करंट लेफ्टवर्ड। ऐसा नहीं कि एक में करंट राइटवर्ड जा रही है दूसरे में करंट लेफ्टवर्ड, ऐसा हो ही नहीं सकता जब तक कि इस लूप में कोई ना कोई सोर्स एलिमेंट ना लगाओ। किसी लूप में अगर कोई सोर्स एलिमेंट नहीं है तो वहां दोनों जो ब्रांच होंगी वो दोनों ब्रांच में करंट की डायरेक्शन सेम होगी। दैट मीन्स कि यहां पे जैसे हमें दिख रहा है कि कोई सोर्स एलिमेंट नहीं है, मतलब या तो दोनों की डायरेक्शन करंट की, दोनों में करंट की डायरेक्शन इस तरफ होगी राइट साइड की तरफ, या फिर होगी लेफ्ट साइड की तरफ। जब भी करंट की डायरेक्शन राइट साइड की तरफ होगी, दैट मींस यहां पे जो आने वाली करंट है I, ये I या तो हो सकती है पॉजिटिव या हो सकती है नेगेटिव, नॉर्मल सी बात है। अगर इस I करंट की वैल्यू होती है पॉजिटिव, दैट मींस दोनों में करंट इस डायरेक्शन में जानी चाहिए, और जब इस डायरेक्शन में करंट जाएगी तो डायोड में करंट P to N जा रही है, मींस डायोड हो जाएगा यहाँ पे फॉरवर्ड बायस। और जब डायोड फॉरवर्ड बायस हो जाएगा तो आइडियल डायोड फॉरवर्ड बायस होता है तो शॉर्ट करते हैं, और शॉर्ट करोगे तो रेजिस्टेंस जो है वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, बाईपास हो जाएगा, मतलब रेजिस्टेंस का एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा। पूरी की पूरी करंट किससे जाएगी? इससे जाएगी। लेकिन जब ये I आ जाएगी नेगेटिव तो हम बोलेंगे करंट की डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगी, और अपोजिट डायरेक्शन में डायोड में N to P करंट निकली, मतलब हमारा अजम्पशन हो गया गलत। मतलब डायोड अब किस में आ जाएगा? रिवर्स बायस में आ जाएगा। रिवर्स बायस में आ जाएगा तो डायोड को क्या कर देना है? ओपन सर्किट कर देना है। तो सिर्फ और सिर्फ हमारे पास क्या लगा रहेगा? 2 की रेजिस्टेंस। मतलब पूरा का पूरा अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का लॉजिक देखें तो यहाँ डायोड का कोई मतलब ही नहीं है। अगर यहाँ पे डायोड नहीं होता तो ये क्वेश्चन वैसे ही होता जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चंस किए हैं। अगर यहां डायोड की जगह शॉर्ट सर्किट करते तब भी ये क्वेश्चन वैसे ही होता जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन किए हैं। मतलब यहां पे क्वेश्चन करना बिल्कुल आसान है, बस हमें ये पता चल जाए कि करंट जो I है वो ग्रेटर देन 0 है या लेस देन। अगर ग्रेटर देन 0 है तो हम इस डायोड को शॉर्ट सर्किट कर देंगे, और लेस देन 0 है तो हम इस डायोड को ओपन सर्किट कर देंगे, और दोनों केस में क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे जैसे पहले क्वेश्चन करें, बहुत आसान हो जाएगी। तो अब इंपॉर्टेंट है करंट निकालना। देखिए, यहां से तो कोई करंट आ नहीं सकती आइडियल ओपैम्प में, ना ही इधर से कोई करंट जा सकती आ सकती। ये जो I करंट है ये कहां से आ रही होगी? इधर से आ रही होगी। अब इधर से अगर I करंट आ रही है तो सबसे पहले तो यहां का वोल्टेज निकाल लेते हैं। देखिए, ये दोनों रेजिस्टेंस सीरीज में है, तो वोल्टेज डिवाइडर से इस 1K के अक्रॉस अगर हम वोल्टेज निकालें तो 4 × 1/3 + 1
तो कितना हो जाएगा 4 इंटू 1/3 प्लस 1, तो 4 से 4 कैंसिल हो जाएगा, 1 वोल्ट आ जाएगा। दैट मीन्स इस 1K के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो 1 वोल्ट है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ये बहुत बार आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। नेगेटिव से पॉजिटिव जाएंगे तो 0 में 1 ऐड हो जाएगा, यहाँ का वोल्टेज आ गया 1 वोल्ट, तो यहाँ पे भी वोल्टेज कितना हो गया 1 वोल्ट हो गया। अब जब यहाँ पे 1 वोल्ट वोल्टेज हो गया तो देखिए ये करंट जो होगी वो कैसे निकालेंगे, दिस वोल्टेज माइनस दिस वोल्टेज अपॉन 2K, मतलब ये करंट हो जाएगी VI माइनस 1/2, ये हो गई करंट इस रेजिस्टेंस में फ्लो होने वाली। इस रेजिस्टेंस की करंट निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, ऑलरेडी गिवन है करंट कितनी है 2 मिली एम्पियर। तो ये दोनों करंट जब आगे बढ़ेंगी तो जाएंगी, दैट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा I हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं कि I इज इक्वल टू 2 प्लस ये 2 करंट प्लस VI माइनस 1/2, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 4 प्लस VI माइनस 1/2 दैट इज इक्वल टू VI प्लस 3/2। अब आप देखिए यहां पे कि ये इस I की वैल्यू या तो ग्रेटर देन 0 हो सकती है या लेस देन 0। तो सबसे पहले जब हम लिखेंगे I इज ग्रेटर देन 0 दैट मींस VI प्लस 3/2 इज ग्रेटर देन 0 दैट मींस VI इज ग्रेटर देन -3। इस केस में डायोड हो जाएगा हमारा फॉरवर्ड वाइज, और डायोड फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा तो जब हम इसका सर्किट बनाएंगे तो उस सर्किट में डायोड की जगह हमें क्या कर देना है, शॉर्ट सर्किट कर देना है। तो हम क्या देखेंगे, कुछ इस टाइप का सर्किट आ जाएगा, सिंपल सी बात है, सर्किट वही का वही रहेगा, सिर्फ डायोड क्या हो जाएगा फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा, यानी कि शॉर्ट सर्किट। डायोड शॉर्ट सर्किट कब होगा, ध्यान रखना, जब ये करंट ग्रेटर देन 0 होगी, क्योंकि करंट ग्रेटर देन 0 होगी तो करंट की डायरेक्शन ऐसी होगी, मतलब P टू N जाएगी। तो और P टू N करंट जाने के लिए करंट शुड बी ग्रेटर देन 0, दैट मींस VI शुड बी ग्रेटर देन -3 वोल्ट। ध्यान रखना है, जब VI ग्रेटर देन -3 वोल्ट होगा उस केस में ही हमारा डायोड फॉरवर्ड वाइज होगा, और डायोड फॉरवर्ड वाइज हुआ तो शॉर्ट सर्किट हुआ। तो अब इस केस में अगर हम देखेंगे तो हम क्या देख रहे हैं कि ये शॉर्ट सर्किट है, तो ये 2K का तो एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगा। यहाँ 1 वोल्ट है, देखिए वर्चुअल ग्राउंड के वर्चुअल शॉर्ट सर्किट के कारण तो 1 वोल्ट, तो ये पूरा का पूरा शॉर्ट है, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, आउटपुट भी 1 वोल्ट। तो हम क्या देख रहे हैं कि जब VI ग्रेटर देन -3 वोल्ट है तो आउटपुट की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, 1 वोल्ट आ चुकी है। मींस हम लिख सकते हैं कि V0 इज इक्वल टू 1 वोल्ट व्हेन VI इज ग्रेटर देन -3 वोल्ट। ये तो कब हुआ, जब हमारी करंट क्या थी, पॉजिटिव। अगर यहीं पे हमारी ये करंट हो जाती है नेगेटिव, अब अगर हम बोल दें यहीं पे कि ये करंट हमारी पॉजिटिव नहीं है और हम बोले कि I इज लेस देन 0, करंट हमारी नेगेटिव है। जब हमारी करंट की वैल्यू नेगेटिव है दैट मींस हम एज्यूम ऐसे कर रहे हैं, लेकिन अब करंट कैसी हो गई, अपोजिट हो गई है, दैट मींस डायोड में करंट फ्लो करेगी N to P, और डायोड में करंट N to P फ्लो कर रही है, मतलब डायोड हो गया रिवर्स बायस। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको डायोड को क्या कर देना है, ओपन सर्किट कर देना है, बस इतना भर ध्यान रखना है। तो जब हमारा डायोड ओपन सर्किट हो गया तो यहां से हम देखेंगे कि करंट इज लेस देन 0, दैट मींस VI प्लस 3/2 लेस देन 0, तो VI लेस देन -3। उस केस में हम क्या देख रहे हैं कि हमारा डायोड हो चुका है ओपन सर्किट। अब डायोड ओपन सर्किट हो चुका है, यहां देखिए कितना वोल्ट है, 1 वोल्ट है। ये I करंट इधर से इधर की तरफ जा रही है, तो ये प्लस ये माइनस। अब I की वैल्यू नेगेटिव है तो उससे अपन को कुछ नहीं करना, अपन तो I लिख रहे हैं, अभी I के फॉर्मेट में दे रहे हैं। जब I की वैल्यू रखेंगे तो अपने आप साइन चेंज हो जाएगा। तो यहां से इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, 2I हो जाएगा। यहाँ पे वोल्टेज क्या है, 1 वोल्ट। पॉजिटिव से नेगेटिव जाएंगे तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो 1 में से 2I सब्ट्रैक्ट हुआ तो आउटपुट वोल्टेज कितना आ जाएगा, 1 - 2I। ध्यान रखना, साइन आपको यहाँ प्लस यहाँ माइनस ही लगाना है, क्योंकि अभी I लिख रहे हैं। जब I की वैल्यू नेगेटिव रखेंगे तो अपने आप एक माइनस साइन आ जाएगा, दैट विल इंडिकेट कि करंट की डायरेक्शन अपोजिट है। तो V0 इज इक्वल टू, यहाँ पे इस केस में जब VI लेस देन -3 है तो V0 इज इक्वल टू आ चुका है 1 - 2I, और I की वैल्यू हमें पहले से पता है, तो हम लिख सकते हैं कि V0 इज इक्वल टू 1 - 2 इंटू I, तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना बचा, VI प्लस 3। देखिए इसमें नीचे 2 है, इसमें इधर 2 है, तो 2 से 2 कैंसिल, दैट विल बी इक्वल टू 1 - VI - 3, दैट विल बी इक्वल टू -VI प्लस 2। ये आ चुका है आउटपुट वोल्टेज। तो दूसरे केस में हम क्या बोल रहे हैं कि आउटपुट वोल्टेज की वैल्यू आई है -VI प्लस 2, कब, जब VI हो लेस देन -3 वोल्ट। अब कुछ लोग क्या बोलते हैं कि ग्रेटर देन -3 पे तो 1 वोल्ट आ गई, लेस देन -3 पे हमारा आ गया है -VI प्लस 2।
अगर कोई पूछे कि इक्वल टू -3 पे वैल्यू क्या होगी, तो आप देखिए चाहे इसमें देखो चाहे इसमें, दोनों में से किसी पे भी इक्वल लगा दो सेम वैल्यू आएगी। अगर इस पे इक्वल लगाएंगे तो वैल्यू क्या आएगी 1 वोल्ट, इस पे अगर इक्वल लगाएंगे तो VI की जगह -3 रखिए तो -3 + 2 हो जाएगा -1 और माइनस माइनस क्या हो जाएगा +1। मतलब चाहे आप इधर लगा दो चाहे इधर लगा दो चाहे दोनों पे लगा दो सेम, क्योंकि वोल्टेज जो है वो कंटिन्यूटी देगा उस पॉइंट पे। मतलब जो चेंजिंग वाला पॉइंट है उस पे जो वैल्यू इसकी आएगी वही वैल्यू इसकी आएगी। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट होता है ये पता करना, यही है जो हमें कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन डिजाइन करने को बताएगा। लेकिन इसमें एक और चीज ध्यान रखना है और वो चीज ये है कि साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि V0 शुड बी इन बिटवीन -4 वोल्ट टू +5 वोल्ट। इस रेंज से आगे भी हमारा V0 नहीं जा सकता है। तो अब हम बनाते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक अब अगर हमें बनाना है तो ये हो गया हमारा V0, ये हो गया हमारा VI। सबसे पहले हम -3 वोल्ट लेते हैं, तो -3 वोल्ट कहीं यहां मान लेते हैं, ये हो गया -3 वोल्ट। -3 वोल्ट जब इनपुट की वैल्यू है या इससे बड़ी वैल्यू है इनपुट की, तो उस केस में आउटपुट की जो वैल्यू है वो कितनी है 1 वोल्ट है। तो ये लाइन तो ऐसी चली जाएगी। कब? जब इनपुट की वैल्यू -3 वोल्ट या इससे ज्यादा है, उस केस में आउटपुट की वैल्यू क्या है +1 वोल्ट है। लेकिन जब इनपुट की वैल्यू -3 वोल्ट से कम होती है तो फिर आउटपुट इज इक्वल टू है -VI-2। ये एक इक्वेशन है। अगर आप देखो y = mx + c, इस इक्वेशन को अगर आप बनाना चाहते हो तो बहुत आसान सा तरीका होता है। एक बार VI की वैल्यू 0 रखो, अभी आप ये मत देखो कि लेस देन और ग्रेटर देन, डॉटेड लाइन बनाएंगे, फिर जहां से जहां तक होगा वो देख लेंगे। एक बार VI की वैल्यू जब हम 0 रखेंगे तो हम देखेंगे कि V0 आएगा -2। तो VI = जब हमारा 0 होगा उस केस में V0 कितना आ रहा है -2 आ रहा है। तो एक पॉइंट तो हमें ये मिल गया -2 पे। V0 = 0 रख दो तो VI = क्या आ जाएगा -2। आप इधर से देखो V0 की वैल्यू 0 रखो तो VI = आ जाएगा -2, इधर लाएंगे तो जब V0 की वैल्यू 0 है तो VI कितना मिल रहा है -2 मिल रहा है। दैट मीन्स ये तो कंफर्म हो गया है कि जो ये स्ट्रेट लाइन है ये इन दोनों पॉइंट्स को मिलाने से बन रही है। तो इन दोनों पॉइंट्स को मिलाती हुई एक स्ट्रेट लाइन ले जाओ। साथ ही साथ आप एक और चीज देखोगे कि जब VI की वैल्यू रखोगे -3, VI की वैल्यू -3 रखोगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो +3 - 2 मतलब +1 आएगा। तो ये जो +1 है इसी पॉइंट को कट करेगा। अब डॉटेड लाइन क्यों बनाई? वो इसलिए बनाई कि ये लाइन हमेशा वैलिड नहीं है। ये लाइन सिर्फ कब वैलिड है? जब VI लेस देन और इक्वल टू -3 वोल्ट हो। मतलब इस वाले पार्ट के लिए तो सिर्फ ये वाला पार्ट हमें बना देना है। अब एक और चीज ध्यान रखना है यहां पे कि V0 की वैल्यू कभी भी -4 वोल्ट से कम नहीं हो सकती और +5 वोल्ट से ज्यादा नहीं हो सकती। तो नीचे तो जा ही नहीं रही है, डॉटेड लाइन इंडिकेट कि ये तो लाइन ये एक्चुअली वैल्यू है ही नहीं, सिर्फ सॉलिड लाइन है हमारी। तो नेगेटिव में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पॉजिटिव में वैल्यू जो है +5 वोल्ट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। दैट मीन्स कि जहां पे +5 वोल्ट आ जाएगा उसके बाद ये वैल्यू क्या हो जाएगी कांस्टेंट हो जाएगी, क्योंकि ये लिमिटर लगे हुए हैं। ये लिमिटर क्या करेंगे, इस 5 वोल्ट से ज्यादा होने ही नहीं देंगे। तो कोई बोलेगा कि ये भी तो पता करो कि इस 5 वोल्ट पे इनपुट की वैल्यू कितनी है। तो बहुत आसान है, ये वाली इक्वेशन चल रही थी ना, तो इस इक्वेशन में V0 = 5 वोल्ट रख दो तो -VI - 2। तो यहां से देखेंगे -VI = 5 + 2, तो VI = -7। दैट मीन्स ये जो पॉइंट होगा वो होगा -7 वोल्ट का। तो यहां पे हमें क्या मिल चुकी है, एक कैरेक्टरिस्टिक मिल चुकी है जिसे बोलते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। तो कई बार ऐसा कॉम्प्लेक्स सर्किट गिवन होगा, बोलेंगे इसकी ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक या इनपुट आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक बनाइए, तो ये हो जाएगी। साथ ही साथ यहां पे आपसे ये भी पूछ सकते हैं इसी क्वेश्चन में कि आउटपुट की वैल्यू निकाल के बताइए आप। पहला क्वेश्चन एट VI = 1 वोल्ट, दूसरा क्वेश्चन एट VI = -4 वोल्ट, तीसरा क्वेश्चन एट VI = -10 वोल्ट। इन तीन पे आपको V0 की वैल्यू पूछ ली उन्होंने कि V0 की वैल्यू बताइए। कैसे निकालोगे? बहुत आसान है। VI = 1 वोल्ट, VI की वैल्यू 1 वोल्ट कहीं यहां होगी,
इसके लिए देखिए सीधा सीधा दिख रहा है आउटपुट क्या है 1 वोल्ट ही है, तो आप बोलोगे वी नॉट इज 1 वोल्ट। कोई भी वी आई इज इक्वल टू 2 पे भी बोलते तो 2 पे भी आउटपुट की वैल्यू 1 वोल्ट ही है। वी आई इज इक्वल टू -4 वोल्ट, -4 वोल्ट जो है वो -3 और -7 के बीच में है, मतलब यहां कहीं, और यहां कहीं निकालना है तो ये इक्वेशन वैलिड होगी। तो ये इक्वेशन देखिए कहां है, ये लिखी हुई है इक्वेशन। तो इस इक्वेशन में वी आई की वैल्यू कितनी रख दीजिए, -4 वोल्ट रख दीजिए। तो वी नॉट इज इक्वल टू हो जाएगा माइनस माइनस प्लस 4, -4 वोल्ट रखेंगे तो माइनस माइनस प्लस, तो ये आ जाएगा 2 वोल्ट। दैट मींस आप बोलोगे यहाँ पे वी नॉट इज इक्वल टू क्या आ रहा है 2 वोल्ट, मतलब यहाँ -4 वोल्ट पे अगर हम देखेंगे तो वी नॉट इज इक्वल टू आएगा 2 वोल्ट। तीसरे में पूछा है वी आई इज इक्वल टू -10, -7 के बाद कोई भी वैल्यू पे अगर वी नॉट देखेंगे तो मैक्सिमम कितना आएगा +5, तो यहाँ पे हम बोल देंगे वी नॉट इज इक्वल टू +5 वोल्ट। मतलब इस टाइप के क्वेश्चन से आपसे दो टाइप की चीजें पूछी जा सकती हैं, या तो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक या फिर आपको किसी एक पर्टिकुलर वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज पे आउटपुट की वैल्यू। यहां ध्यान रखने लायक, सावधानी रखने लायक चीज ये है कि आप एक तो ये पता करो कि कब डायोड फॉरवर्ड बायस हो रहा है, कब डायोड रिवर्स बायस, तो उससे दो इक्वेशन मिलेंगी। साथ ही साथ दोनों इक्वेशन जब आप बनाओगे तो पहले डॉटेड बनाया करो, फिर ये देखा करो कि कौन सा पार्ट कब एक्टिव हो रहा है। जैसे कि ये वाली लाइन कब एक्टिव होगी, जब vi ग्रेटर देन -3 है, तो हमने ये बनाई, जबकि डॉटेड में हमें पूरी बनाना था, लेकिन हमने सॉलिड सिर्फ कितनी की, जितने में ये बोल रहा है vi ग्रेटर देन -3। इसके बाद ये वाली इक्वेशन भी हमने पूरी बना ली थी डॉट डॉट करके, लेकिन ये वाली इक्वेशन सिर्फ वैलिड कब होना है, जब vi लेस देन -3 हो, तो हमने vi लेस देन -3 वाली सॉलिड कर दी, बाकी ये वाली डॉटेड ही रहने दी। उसके बाद फिर हमें यह भी देखना है कि क्या लिमिटर की लिमिट क्रॉस तो नहीं हो रही, तो लिमिट जहां पे आ जाएगी उसके बाद फिर कांस्टेंट हो जाएगा। तो इस तरीके का क्वेश्चन ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक का क्वेश्चन आता है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं इसका। मान लीजिए एक ये क्वेश्चन आ जाता है, अब यहां पे भी ध्यान रखना है ये दोनों ब्रांचेस पैरेलल में हैं, तो या तो दोनों में करंट इस डायरेक्शन में होगी या इस डायरेक्शन में। तो अगर हम इस करंट को I मान लेते हैं तो ये इधर से तो I नहीं होगी, इधर भी कोई करंट नहीं जाएगी, मींस करंट कहां से आ रही होगी, इधर से। तो जब ये I होगी पॉजिटिव, दैट मींस इधर की तरफ, तो ये डायोड तो फॉरवर्ड बायस हो जाएगा P2N, लेकिन ये डायोड क्या हो जाएगा, रिवर्स बायस। और जब करंट की डायरेक्शन अपोजिट होगी, मतलब I होगी नेगेटिव, तो ये वाला डायोड फॉरवर्ड बायस, ये वाला रिवर्स बायस। एक को मान लेते हैं D1, एक को मान लेते हैं D2। तो ये तो हम लिख सकते हैं कि I जब ग्रेटर देन 0 होगा तो D1 हो जाएगा फॉरवर्ड बायस और D2 हो जाएगा रिवर्स बायस, इधर की तरफ जाएगी। और जब I हो जाएगा लेस देन 0, उस केस में D1 हो जाएगा रिवर्स बायस और D2 हो जाएगा फॉरवर्ड बायस। देखिए I अगर इधर जाएगी तो ये फॉरवर्ड बायस, ये रिवर्स बायस, I अगर अपोजिट हो जाएगी तो ये फॉरवर्ड बायस, ये रिवर्स बायस। मतलब कुल मिला के यहाँ पे कुछ नया नहीं है। एक बार सिर्फ ये रजिस्टर काम करेगा, ये ओपन हो जाएगा, और दूसरी बार ये रजिस्टर काम करेगा, ये ओपन। मतलब हमें डायोड देख के घबराना नहीं है, डायोड का कोई काम ही नहीं है, आइडियल डायोड है। क्वेश्चन में ध्यान रखना, इट इज गिवन दैट डायोड्स आर आइडियल। तो आइडियल डायोड अगर है तो या तो ये शॉर्ट होगा या ओपन, मतलब डायोड का कोई काम ही नहीं है। या तो ये रजिस्टर काम करेगा, जब ये काम करेगा तो ये ओपन हो जाएगा, जब ये काम करेगा तो ये ओपन हो जाएगा। मतलब सिर्फ और सिर्फ हमें I निकालना है। अगर हमने I निकाल ली तो हमारा काम बन गया। हम दो सर्किट बनाएंगे और दोनों में से एक बार ये शॉर्ट, एक बार ये शॉर्ट। तो I की वैल्यू अगर निकालना है तो देखिए यहाँ पे वोल्टेज डिवाइडर लगेगा, क्योंकि इधर तो कोई करंट जाएगी नहीं, सीरीज में है। तो ये 2K के अक्रॉस अगर हम वोल्टेज निकालेंगे तो हम लिखेंगे टोटल वोल्टेज इनटू 2 डिवाइडेड बाय दोनों का समेशन, तो दैट विल बी इक्वल टू 4 वोल्ट। तो ये आ गया 4 वोल्ट। तो यहाँ पे वोल्टेज हो जाएगा 4 वोल्ट, और वर्चुअल शॉर्ट सर्किट से इस पॉइंट का भी वोल्टेज हो जाएगा 4 वोल्ट। अब जब यहाँ 4 वोल्ट हो गया तो देखिए ये 4 ये 2, तो दैट मींस ये करंट इधर की तरफ होगी, उधर 4 से 2 की तरफ। तो 4 - 2 हो जाएगा 2, और 2/1 कितना हो जाएगा 2 मिली एम्पियर। तो ये करंट तो हो गई 2 मिली एम्पियर इधर की तरफ। इसकी करंट अगर हम निकालेंगे तो vi -4/2, vi -4/2। अब इस नोड पे लगा देते हैं KCL। एक करंट है इनकमिंग और दो करंट है आउटगोइंग। दैट मींस हम बोल सकते हैं कि vi -4/2 ये इनकमिंग करंट है, इज इक्वल टू आउटगोइंग में क्या क्या है, एक है I और एक है 2। तो यहां से I इज इक्वल टू आ जाएगा vi -4/2 -2, दैट विल बी इक्वल टू vi माइनस, ये भी 4 हो जाएगा, 4 और 4 8 हो जाएगा, vi -8/2। ये I की वैल्यू आ गई। अब हमें सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि कब I ग्रेटर देन 0 होगा,
कब आई लेस देन 0 होगा? तो जब आई होगा ग्रेटर देन 0, उस केस में vi माइनस 8/2 हो जाएगा ग्रेटर देन 0, दैट मीन्स vi विल बी ग्रेटर देन 8। और जब i होगा लेस देन 0, उस केस में vi माइनस 8/2 हो जाएगा लेस देन 0, दैट मीन्स vi विल बी लेस देन 8 वोल्ट। अब इन दो कंडीशंस के लिए ही हमें क्या बनाना है? सर्किट बनाना है। पहली कंडीशन के लिए हमें क्या करना है? इस डायोड को D1 को शॉर्ट सर्किट और दूसरे को करना है ओपन सर्किट। कब? जब Vi ग्रेटर देन 8 वोल्ट हो तो हम सर्किट बना लेते हैं। तो अब तो बिल्कुल आसान हो गया, ये हमारा सर्किट बन गया है। यहाँ पे वोल्टेज 4 वोल्ट है जो कि हमने यहाँ निकाला था, तो ये आई करंट पूरी की पूरी किस में जाएगी? इसमें जाएगी। तो ये प्लस ये माइनस ये वोल्टेज हो जाएगा 2i। यहाँ 4 वोल्ट है, पॉजिटिव से नेगेटिव जाएंगे तो सब्ट्रैक्ट होगा, तो V नॉट इज इक्वल टू हो जाएगा 4 माइनस 2i। दैट मीन्स अब हमारे पास डायरेक्टली V नॉट की वैल्यू आ चुकी है। अगर हम चाहें तो यहां लिख सकते हैं कि पहली बार में V नॉट इज इक्वल टू कितना मिला? यहां पे I की वैल्यू और पुट कर देते हैं 2 इंटू I की वैल्यू देखिए कितनी है? Vi माइनस 8/2, तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, सीधा लिख देते हैं Vi माइनस 8, दैट विल बी इक्वल टू 4 माइनस Vi प्लस 8। तो ये कितना हो जाएगा? 8 और 4 12 माइनस Vi। तो यहां पे हम क्या देख रहे हैं कि V नॉट की वैल्यू आ चुकी है माइनस Vi प्लस 12। कब? जब करंट थी ग्रेटर देन 0, क्योंकि तभी ये डायोड हुआ शॉर्ट। और करंट ग्रेटर देन 0 कब थी? जब Vi था ग्रेटर देन 8, मींस जब Vi ग्रेटर देन है 8 वोल्ट। पहली कंडीशन हमारे पास आ चुकी है। दूसरा केस जब हम करेंगे तो दूसरे केस में हमारा क्या हो जाएगा? दूसरा केस मतलब जब हमारी करंट है लेस देन 0, दैट मींस Vi इज लेस देन 8 वोल्ट। उस केस में ये तो हो जाएगा ओपन सर्किट और ये हो जाएगा शॉर्ट सर्किट। मतलब जो भी I करंट है, अभी हम I की डायरेक्शन इधर ही लिखेंगे क्योंकि I खुद में नेगेटिव है, तो जब I की वैल्यू रखेंगे नेगेटिव तो अपने आप साइन चेंज हो जाएगा। तो ये I करंट किस में जाएगी? इसमें। अब आप ये मत सोचिएगा कि ये इधर की तरफ क्यों जा रही है, क्योंकि ये I है, I की वैल्यू नेगेटिव है। मान लीजिए I आ जाता है -2, तो जब -2 रखोगे तो आप बोलोगे -2 इधर जा रहा है, दैट मींस 2 इधर जा रहा है। तो आपको डायरेक्शन चेंज नहीं करना है कि नेगेटिव है तो डायरेक्शन चेंज करते हैं, क्योंकि आप लिख तो I ही रहे हो, उसकी वैल्यू तो रख नहीं रहे हो। जब वैल्यू रखोगे, मान लीजिए I होता -2 और आप 2 रखते, तो फिर आप बोलते अपोजिट डायरेक्शन में। तो आपको डायरेक्शन यही बनाना है। तो अब आप फिर से देखिए, यहाँ 4 वोल्ट है, यहां से करंट जा रही है आपकी I, चूंकि I नेगेटिव है इसलिए आपको I ही लेना है, प्लस माइनस इसके अक्रॉस वोल्टेज हो जाएगा 4i। यहां 4 है, पॉजिटिव से नेगेटिव जाओगे तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो 4 माइनस 4i, तो ये आ जाएगा 4 माइनस 4i। अगेन I की वैल्यू अभी भी वही रखना है, लेकिन क्या है, Vi चेंज हो जाएगा तो अपने आप I नेगेटिव आ जाएगी। तो अब I की वैल्यू अभी भी कितनी है? I की वैल्यू थी हमारी Vi माइनस 8/2, तो आप लिखोगे 4 माइनस 4 इंटू Vi माइनस 8/2, दैट विल बी इक्वल टू 4 माइनस ये 2 कैंसिल हो जाएगा तो 2 बचेगा, तो ये हो जाएगा 2Vi और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस 2 इंटू 8 हो जाएगा 16, दैट मीन्स 20 माइनस 2Vi। तो इसे हम लिख सकते हैं -2Vi प्लस 20। कब? जब Vi हो लेस देन 8 वोल्ट। ये हमारे पास आ चुका है। अब हमारा काम बन चुका है। अब हम बहुत आसानी से ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक निकाल सकते हैं। कैसे ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक निकाल सकते हैं? कि हमें कर्व बना देना है, Vi कैरेक्टर ये हो, सॉरी Vi नहीं, इनपुट और आउटपुट की एक्सिस बना देना है। अब कहीं तो 8 वोल्ट होगा, ये आप देखिए चेंजिंग पॉइंट क्या है, तो मान लेते हैं ये है हमारा 8 वोल्ट। 8 वोल्ट से पहले कोई दूसरी इक्वेशन है, बाद में कोई दूसरी इक्वेशन, लेकिन अब जब आप देखोगे ना इक्वल टू 8 रखोगे तो दोनों में सेम आंसर आएगा। जब यहां पे 8 रखोगे तो हो जाएगा 12 माइनस 8, तो 4 वोल्ट आएगा। यहां पे भी 8 रखोगे तो ये कितना हो जाएगा? 8 इंटू 2 16, 20 माइनस 16 अगेन 4 वोल्ट। मतलब 8 वोल्ट इनपुट रखोगे तो आउटपुट तो आपका 4 वोल्ट आने वाला है, कंफर्म 4 वोल्ट आने वाला है। तो आउटपुट आपका कितना हो जाएगा? इस केस में 4 वोल्ट हो जाएगा। लेकिन आपको तो ये देखना है कि दोनों इक्वेशन बनाना है, तो डॉटेड लाइन बनाना दोनों की। आपको कैसे डॉटेड लाइन? पहली इक्वेशन देखिए, जब Vi 0 रखोगे तो V नॉट कितना आएगा? 12। तो Vi 0 रखने पे V नॉट कितना आ रहा है? 12 आ रहा है। इसको V नॉट लेते हैं। Vi 0 रखने पे V नॉट आ रहा है 12।
ये हो गया 12, और V0 0 रखोगे, V0 0 रखोगे तो माइनस Vi प्लस 12 इज इक्वल टू 0, तो Vi 12 आएगा। मतलब V0 0 रखने पे Vi भी कितना आ रहा है, 12 आ रहा है, तो यहां पे 12। दैट मीन्स पहली जो इक्वेशन है वो तो इन दो पॉइंट से होते हुए जा रही है, लेकिन ये विशेष ध्यान रखना कि इस पॉइंट से तो गुजरेगी। क्यों गुजरेगी? क्योंकि जब भी Vi की वैल्यू 8 रखोगे तो V0 4 ही आ रहा है, तो ये पॉइंट तो फिक्स है, और ये लाइन आगे नीचे निकल जाएगी, इधर भी ऊपर चली जाएगी। अब इसमें से कौन सा पार्ट काम का है? देखिए, जब Vi ग्रेटर देन 8 है वही पार्ट काम का है, तो Vi ग्रेटर देन 8 मतलब ये वाला पार्ट इसका काम का है। अब हम ये सर्किट मिटा देते हैं, ये सर्किट हमारे काम का नहीं बचा हुआ है, सर्किट को हम मिटा देते हैं, और हम देखते हैं कि अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ कौन सा वाला पार्ट, ये वाला पार्ट हमारा काम का बचा है। ये वाली लाइन सॉलिड हो गई, लेकिन यहां पे भी ध्यान रखना, अब इस क्वेश्चन में मान लेते हैं कि फिल्टर भी लगे हुए हैं हमारे, सॉरी लिमिटर लगे हुए हैं, कि यहां पे बोल दिया हमने कि -6 वोल्ट और यहां पे बोल दिया प्लस में 5 वोल्ट, मान लेते हैं ये लिमिटर लगे हैं। दैट मीन्स कि ये आगे कहां तक जा सकती है, -6 वोल्ट तक। अब -6 वोल्ट Vi की किस वैल्यू पे आएगा ये हमें पता करना है, तो आपको कुछ नहीं करना है, इसमें V0 की वैल्यू -6 रख दीजिए, तो -6 इज इक्वल टू -Vi प्लस 12, तो यहां से देखेंगे -6 - 12 इज इक्वल टू -Vi, तो Vi इज इक्वल टू हो जाएगा 18। दैट मीन्स कि ये जो पॉइंट होगा वहां पे Vi की वैल्यू क्या होगी, 18 वोल्ट, और 18 वोल्ट के बाद अब अब कोई भी Vi रखोगे V0 क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, कितना, -6 वोल्ट। तो पहली इक्वेशन बन तो ये रही थी, सीधी नीचे तक जाती है इक्वेशन, डॉट डॉट करके आपको पूरी बनाना है, लेकिन वैलिड केवल इतना पार्ट है, क्योंकि उसके नीचे लिमिटर लगा है तो उससे नीचे जा नहीं सकती, और इससे ऊपर इसलिए नहीं जा सकती क्योंकि ये इक्वेशन सिर्फ Vi ग्रेटर देन 8 के लिए वैलिड है। दूसरी इक्वेशन देखते हैं, दूसरी इक्वेशन है V0 इज इक्वल टू -2Vi प्लस 20। जब यहां Vi की वैल्यू 0 रखते हैं तो V0 हमारा कितना आएगा, 20 आएगा। दैट मीन्स ये कुछ ऊपर जाएगा, कहीं पे यहां होगा 20 वोल्ट V0 की वैल्यू। कब? जब Vi की वैल्यू 0 रखते हैं तो V0 क्या आ जाता है, 20 आता है। उसके नीचे देखिए, जब हम V0 की वैल्यू 0 रखते हैं, V0 की वैल्यू जब हम 0 रखेंगे तो 0 इज इक्वल टू -2Vi प्लस 20, तो 2Vi इज इक्वल टू 20, तो Vi इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, 10 आ जाएगा। मतलब 8 और 12 के बीच में कहीं 10 होगा, तो यहां पे 10 वोल्ट। लेकिन ध्यान रखो आप कि जब भी Vi 8 वोल्ट रखोगे तो 8 वोल्ट रखने पे -2 × 8 -16 प्लस 20 4 ही आ रहा है, मतलब ये पॉइंट से तो होके पास होना ही है। तो कुछ लाइन ऐसी जाती, लेकिन इस लाइन में अब आपको ध्यान क्या रखना है, यहां कहीं पे 10 होगा, अब इंपॉर्टेंट ये है कि ये लाइन कहां से कहां तक वैलिड है। देखिए 8 वोल्ट से नीचे तो ये लाइन वैलिड है ही नहीं, 8 वोल्ट से ऊपर वैलिड है, मींस यहां पे ये चली जाएगी, लेकिन ऊपर भी कब तक वैलिड है, जब तक 5 वोल्ट ना आ जाए। ये 4 वोल्ट है, कहीं तो यहां 5 वोल्ट आ जाएगा। जैसे ही 5 वोल्ट आएगा, देखिए 5 वोल्ट से ज्यादा नहीं हो सकता, तो पता कैसे चलेगा कब 5 वोल्ट आएगा, तो आप V0 की जगह 5 रख दीजिए। 5 इज इक्वल टू -2Vi प्लस 20, तो यहां से हम देखेंगे -2Vi इज इक्वल टू 5 -20, दैट इज इक्वल टू -15, तो Vi इज इक्वल टू हो जाएगा 7.5। मतलब यहां कहीं 7.5 जो पॉइंट होगा उस पे ही ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5 वोल्ट हो जाएगी। उसके बाद ये आगे नहीं बढ़ सकती, सिर्फ क्या बनी रहेगी, 5 वोल्ट ही रहेगी। मतलब अब हमारे पास ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक, एक ये सॉलिड लाइन, एक ये सॉलिड लाइन, एक ये सॉलिड लाइन और एक ये सॉलिड लाइन, बाकी पूरी की पूरी डॉटेड लाइन। मतलब आपको करना क्या होता है, आपको दो चीजें करना होता है, एक इसकी डॉटेड लाइन बनाओ जो कि ये बनी थी,
ये वाली। दूसरी इसकी डॉटेड लाइन बनाओ जो कि ये वाली बनी थी, और उसके बाद ये देखो कि कहां से कहां तक वैलिड है वीआई को देख के। तो वीआई को देख के आपने सॉलिड किया, लेकिन दूसरा ये भी देखना है कि लिमिट से ऊपर नीचे ना हो जाए। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब मान लीजिए आपसे पूछा जाए यहां कि वी नॉट की वैल्यू बताइए आप, वी इज इक्वल टू, और उसने बोल दिया वी इज इक्वल टू 1 वोल्ट पे, वी इज इक्वल टू 7.6 वोल्ट पे, और उसने बोल दिया वी इज इक्वल टू 9 वोल्ट पे, और उसने बोल दिया वी इज इक्वल टू 20 वोल्ट पे। अब आप देखिए कुछ तो आंसर डायरेक्ट निकाल सकते हो। वी इज इक्वल टू 1 वोल्ट, 1 वोल्ट मतलब यहां पे आप देखोगे सीधा सीधा वी नॉट क्या है, 5 वोल्ट है, तो आप लिख दोगे वी नॉट इज इक्वल टू 5 वोल्ट इसी क्वेश्चन के लिए। अगर उसने बोला 7.6 इन दोनों के बीच में हो, इन दोनों के बीच में ये वाली इक्वेशन वैलिड है, कौन सी, दूसरी वाली। दैट मींस आपको वी की ये 7.6 वैल्यू इसमें रखना पड़ेगा, तो वी नॉट इज इक्वल टू हो जाएगा -2 इंटू 7.6 प्लस 20, दैट विल बी इक्वल टू माइनस ये 2 हो जाएगा, ये 15.2 प्लस 20, दैट विल बी इक्वल टू 4.8 वोल्ट। कहीं कैलकुलेशन में गलती हो तो सुधार लीजिएगा। तो यहां पे वी नॉट इज इक्वल टू हो जाएगा 4.8 वोल्ट। 9 वोल्ट की अगर बात करें तो 9 वोल्ट जो है वो यहां कहीं होगा, और यहां पे कहीं कौन सी इक्वेशन, ये वाली इक्वेशन। ये वाली कौन सी इक्वेशन थी, पहली वाली। आपको याद रहना चाहिए कि कौन सी वाली इक्वेशन के लिए कौन सा कर्व था, तो ये पहला वाला था। तो 9 वोल्ट के लिए पहले वाले कर्व में अगर हम वैल्यू रखें तो वी नॉट इज इक्वल टू माइनस वी की जगह रख दीजिए 9 और प्लस 12, तो ये आ जाएगा 3 वोल्ट। दैट मींस 9 वोल्ट जब हम देखेंगे इनपुट तो उस पे आउटपुट कितना आएगा, 3 वोल्ट। तो यहाँ पे आउटपुट इज इक्वल टू आ जाएगा 3 वोल्ट। और चौथा है 20, मतलब 18 के बाद 20 वोल्ट पे हम देख रहे हैं कि कितना है आउटपुट, -6 वोल्ट। तो यहां से वी नॉट इज इक्वल टू हो जाएगा हमारा -6 वोल्ट। तो ये जो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन का क्वेश्चन है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसमें अभी हम सिर्फ 2 क्वेश्चन लाए हैं, नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारे क्वेश्चन करना है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके क्वेश्चन हमें बनना चाहिए। हमारे वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो इनको लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक ही हैं जो हमें मोटिवेट करते हैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनाने के लिए। अगर आपको लगता है हमारे वीडियोस नॉलेजेबल है तो इनको बाकी लोगों के साथ शेयर कीजिए, इससे बाकी लोग भी इससे फायदा उठा सकें। कभी भी रैंडम वीडियो मत देखिए, क्योंकि हर वीडियो में पुराने वीडियो के लॉजिक रहते हैं। ऑर्डर में वीडियो देखने के लिए सब्जेक्ट और वीडियोस की प्लेलिस्ट लिंक हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखी रहती है। टॉपिक वाइज वीडियोस की प्लेलिस्ट लिंक अगर आपको चाहिए तो गेट क्रैकर्स यूट्यूब चैनल पर विजिट कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपको ये चैनल काम आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, इससे आप लोगों तक लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन पहुंचते रहे। थैंक यू सो मच।